एक सुबह हरे रंग का तोता घर के पास वाले पेड़ पर बैठा था। नीचे फाटक के पास एक भूरा कुत्ता पहरा दे रहा था। तोता बोला, अरे कुत्ते, क्या तू मेरे जैसा उड़ सकता है? कुत्ता हंसकर बोला, नहीं, लेकिन मैं सबकी रक्षा कर सकता हूं। तभी वहां एक सांप रेंगता हुआ आ गया। तोते ने जोर से चिल्लाकर कुत्ते को चेताया। कुत्ता तुरंत कूदकर सांप को भगा देता है। उस दिन से तोता और कुत्ता अच्छे दोस्त बन गए। एक आसमान से देखता और